हेलो दोस्तों, खांसी आना एक आम बात है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक साधारण खांसी कभी कभी सैकड़ों लोगों तक संक्रमण फैला देती है। और ये इसलिए होता है क्योंकि हम कफ हाइजीन को सही तरीके से नहीं अपनाते। आज मैं डॉक्टर शेर सिंह भरतपुर राजस्थान से एक डॉक्टर होने के नाते आपको बताऊंगा कि कफ हाइजीन क्या है, ये क्यों जरूरी है और आप कैसे छोटी छोटी आदतों को बदलकर खुद को और दूसरों को बीमारियों से बचा सकते हैं। अब हम सबसे पहले बात करेंगे कि कफ हाइजीन होती क्या है। कफ हाइजीन का मतलब होता है खांसते, छींकते समय या थूकते समय ऐसे तरीके अपनाएं जिससे आपके मुंह और नाक से निकलने वाले ड्रॉपलेट दूसरों तक ना पहुंचें। ये ड्रॉपलेट कई तरह के वायरस और बैक्टीरिया लेके जाते हैं, जैसे फ्लू, कोविड-19, टीबी या साधारण सर्दी जुकाम के वायरस। और सच कहूं, इस वजह से सिर्फ एक इंसान नहीं, पूरा परिवार, पूरी ऑफिस बीमार पड़ सकता है। और आपको पता है कि आपकी गलत आदत ज़्यादा संक्रमण फैलाती है, जैसे हाथ से सीधा मुंह ढककर खांसना, जिससे हाथ में वायरस चिपक जाते हैं और फिर दरवाजे के हैंडल, मोबाइल और दूसरों के हाथ मिलाने से वो दूसरे को फैल सकते हैं। थूकना, खासकर पब्लिक प्लेसेस पर, जिससे जमीन पर वायरस, बैक्टीरिया घंटों से लेकर कई दिनों तक जिंदा रहते हैं। और यदि आप खांसते समय या थूकते समय टिश्यू पेपर का यूज करते हैं तो उसको भी आप कहीं भी फेंक देते हैं। ये आदत ना सिर्फ गलत है बल्कि दूसरों की सेहत के साथ खिलवाड़ है। तो ध्यान रखें, इन आदतों को ना दोहराएं। अब बात करते हैं, यदि ऐसे ना छींकें ना खांसें तो हम कैसे खांसें और छींकें जिससे दूसरों के संक्रमण को बचा सकें। जैसे खांसते या छींकते समय टिश्यू का इस्तेमाल करें, मुंह और नाक को ढकें और टिश्यू पेपर को इस्तेमाल करने के बाद तुरंत डस्टबिन में डालें। अगर टिश्यू पेपर नहीं है तो अपनी कोहनी या एल्बो के अंदरूनी हिस्से में खांसें या छींकें। कम से कम 20 सेकंड तक साबुन और पानी से हाथ जरूर धोएं या फिर अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर का यूज करें। अगर आपको खांसी जुकाम है तो पब्लिक प्लेस पर मास्क पहनकर रहें जिससे दूसरों की सुरक्षा हो सके। थूकने से बचें, पब्लिक प्लेसेस पर विशेषकर थूकने से बचें जिससे आपका इन्फेक्शन दूसरों को ना फैले। एक डॉक्टर होने के नाते हम सभी डॉक्टर ऐसे केस देखते हैं जहां मरीज की लापरवाही से पूरा परिवार बीमार हो जाता है। कम हाइजीन सिर्फ एक हेल्थ टिप्स नहीं है, यह एक सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी है। हम अपने बच्चों को अच्छे संस्कार सिखाते हैं तो क्यों ना उन्हें यह भी सिखाएं कि वो दूसरों की सेहत का भी ख्याल रखें। और ये जरूर ध्यान रखें, हमेशा बैग में टिश्यू पेपर जरूर रखें। यदि आप बीमार हैं तो पब्लिक प्लेसेस पर मास्क पहनकर जरूर जाएं। अपने बच्चों को डेमो देकर सिखाएं कि कैसे खांसें, कैसे छींकें। ऑफिस और स्कूल में सैनिटाइजर और टिश्यू की सुविधा जरूर रखें। और याद रखिए, आपकी एक सही आदत किसी और की जिंदगी बचा सकती है। कफ हाइजीन अपनाएं और सेहत को समाज में फैलाएं। तो दोस्तों, अगर हमारी ये जानकारी आपकी अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो और आपको कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करें जिससे वो दूसरों के संक्रमण को बचा सकें। और सभी को इस बारे में जागरूकता जरूर दें। आपकी ये शेयर से एक बड़ी लहर की वजह से बहुत आदमी इस संक्रमण से बच सकते हैं। तो दोस्तों, यदि हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी अच्छी हेल्थ टिप्स हम लाते रहते हैं। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।